सरकार ने 18 बच्चों की जान ले ली, हत्या कर दी उसकी, इस तंत्र ने कर दी, इस व्यवस्था ने कर दी। और मैं मुख्यमंत्री से आग्रह करता हूं कि जो बच्चे बच गए हैं, जो भर्ती हैं, उनके लिए कुछ करो। अगर आप इस तरीके का सरकार का गैर जिम्मेवाराना रवैया रहेगा तो अल्टीमेटली ये मध्य प्रदेश की जनता जाएगी कहाँ। तो मैं आग्रह करता हूँ मुख्यमंत्री, जो नागपुर में बच्चे में देख के आया हूँ, सब क्रिटिकल है, सरकार उनके लिए व्यवस्था बनाए।